हाय फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। गुड इवनिंग। आई होप के सब अपने अपने घरों में खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ तवा टिक्का आप लोगों के लिए। ये तवे पर मैं बनाऊंगी, ये बहुत मज़े का बनता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी वाले बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ये मैंने एक चिकन ब्रेस्ट ले लिया था, तो इसको मैंने कट लगा लिया मैं। तो अभी मैं इसका मसाला बनाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने लिया है ये 1 स्पून जो है भर के मैंने लिया है ये सूखा धनिया, जिस मैंने क्रश किया हुआ इसको ज़रा सा। और ये ज़ीरा है, ये गरम मसाला पाउडर 1/2 टीस्पून भर के, और 1 टीस्पून भर के मैंने लाल मिर्चों का पाउडर ऐड किया है, और 1/2 टीस्पून जो है मैंने काली मिर्चों का पाउडर ऐड किया है, और ये मैंने 1/2 टीस्पून जो है वो सॉल्ट, ये थोड़ा कम मुझे लगा था इसलिए मैं और ऐड मैंने कर दिया, और ये 1/4 टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है। तो इनको अच्छी तरह से मिक्स करके रख लेते हैं और अपने चिकन की तरफ आते हैं। तो यहाँ चिकन में ऐड कर लेते हैं लेमन जूस। लेमन जूस से मैं सारे इसके ऊपर लगा दूंगी अच्छी तरह से। तो एक जो है वो मैंने 1/2 लेमन इसके ऊपर निचोड़ दिया है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा ये इसमें मैंने लेमन जूस ऐड कर दिया है। ये थोड़ा थिक है, आप दही भी यूज़ कर सकते हैं। और अभी मैं इसमें थोड़ा सा वाटर ऐड करूँगी क्योंकि ये थोड़ा थिक है। इस तरह का पेस्ट अभी मैं इसके ऊपर लगा दूंगी। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप कि तो ये देख सकते हैं मैंने कितना अच्छा सा इसमें मसाला जो है वो ऐड कर दिया हुआ है, भर दिया हुआ है। ये देखें, ठीक है। इसको अच्छी तरह से ही आप भरें ताकि ये फीका ना रहे। ठीक है, ये देखें दोनों साइड से मैंने इसको अच्छी तरह से मसाला लगा दिया है, और इसको हाथों की हेल्प से ही लगाइएगा क्योंकि हाथों से ये बहुत अच्छा इसमें मसाला लग जाता है। यहाँ मैंने एक तवा ले लिया है, उसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, और ये यहाँ आंच जो है वो तो बिल्कुल बिल्कुल ही लो है। बहुत ही मेरा फ्लेम जो है वो लो है। तो लो फ्लेम पर ही इसको कुक करेंगे। और ये बाकी जो मसाला प्लेट में बचा हुआ है वो भी हम इस पर इस तरह से डाल देते हैं ताकि हमारा जो मसाला है वो ज़ाया नहीं हो, बल्कि ये उस मसाले में ही पके। तो अभी हम इसको ऊपर से देते हैं ढाँप, और फिर तकरीबन 10 मिनट के बाद चेक करते हैं। इसको हिलाते रहेंगे और चेक करते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ तकरीबन 4 से 5 मिनट हो गए हैं। ये देखें, हमारी बहुत अच्छी से मैंने बहुत लो फ्लेम पे इसको रखा हुआ है, बहुत अच्छी कुक हो रही है। और हम इसकी ऐसा करते हैं कि हम इसकी ना साइड कर देते हैं चेंज। ये देखें, ठीक है। तो
अभी हम दूसरी साइड से भी इसको इसी तरह कुक कर लेते हैं ढाँप के। यहाँ ये हमारा तवा जो टिक्का है वो बन के रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं। ये मैंने इसको सिर्फ अभी 1 चम्मच जो था वो सिर्फ ऑयल लगा के तो मैंने इसको तवे पे भी सेकने के लिए रखा है। और देखिए अभी इसकी शक्ल कितनी प्यारी हमें नज़र आ रही है। तो अभी मैं इसको करती हूँ डिश आउट। तो फ्रेंड्स, हमारा मज़ेदार तवा टिक्का जो है वो बन के रेडी हो गया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और फीडबैक में मुझे बताएं कैसा बना है। तो मिलते हैं फिर किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक खुदा हाफिज़।